अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताने वाले हैं कि फाख्ता की आवाज़ निकालना सीखें। और ये जो है वो परिंदा है, एक ऐसा परिंदा है जो ख़ासकर सिंध के इलाके में पाया जाता है। और ये परिंदा जो है वो हलाल भी है, लोग इसका शिकार भी करते हैं। तो शिकार जो है वो परिंदा बुलाने के लिए ये आवाज़ जो है वो काफ़ी लोग जो है वो निकालते हैं ताकि वो परिंदे आ जाएँ। आप ऐसा भी कर सकते हैं अपने घर में, जो ये सीख कर ये अपने घर में जो है वो लोगों को जो है वो तंग कर सकते हैं, ये आवाज़ निकाल कर। तो दोस्तों मैं जो है वो अभी जो है वो आपको आवाज़ निकालना जो है सिखाता हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको बस करना ये है कि जो है वो ये दोनों हाथ जो है वो खुले रखें और इसी तरह जैसे मैं कर रहा हूँ, इसी तरह ये पूरे हाथ जो है वो पूरी तरह तरीके से जो है वो इसी तरीके से जो है बंद करना है। और यहाँ पर जो है वो एक सुराख छोड़ देना है ताकि इस सुराख में जो है वो 2 होंठ रखकर इसमें हवा भरी जाए और फाख्ता की तरह जो है वो आवाज़ निकलेगी। जैसे मैं अभी जो है वो ऐसे करूँगा, आवाज़ निकालूँगा। तो दोस्तों ये थी फाख्ता की आवाज़ और इसी तरह आप भी निकालें और अपने दोस्तों को जो है वो तंग करें या जो है वो फाख्ता की जो है वो शिकार करें, तो जो है वो उन परिंदों को जो है बुलाने से जो है वो पहले आप ये आवाज़ निकालें तो परिंदे वो आ जाएँगे। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारी ये मालूमात बहुत अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं दूसरी वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।